ये किसान एक बंदर को पहाड़ से नीचे फेंक देता है। बेचारा बंदर चिल्लाते हुए पहाड़ से खाई में गिरने लगता है। खरगोश बंदर को देख लेता है और बंदर को बचाने के लिए खाई में कूद जाता है, लेकिन तभी ये बंदर जमीन पर गिरकर मर जाता है। खरगोश बहुत ज्यादा दुखी होता है और रोने लगता है कि तभी अचानक वहां आसमान से बजरंग बली प्रकट हो जाते हैं और बंदर को ठीक कर देते हैं। फिर बंदर रोने लगता है, फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया। ये किसान एक बंदर को पहाड़ से नीचे फेंक देता है। बेचारा बंदर चिल्लाते हुए पहाड़ से खाई में गिरने